हेलो गाइस, अभी एक कस्टमर का फ़ोन आया था। उसका कहना है कि मेरी मशीन चल तो रही है, काम तो अच्छी कर रही है, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है, उसने बताया मुझे। लेकिन दिक्कत ये है, जब स्पिन मोड में जब चलती है मशीन, तो उसका कहना है कि जनरेटर से तेज़ आवाज़ करती है। क्या जनरेटर भड़ा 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 करता है, उससे तेज़ उसकी मशीन आवाज़ करती है। तो आइए चलते हैं कस्टमर के घर और चल के देखते हैं कि ऐसे क्या हो गया उसके मशीन में जो जनरेटर से तेज़ आवाज़ करता है। चलिए डायरेक्ट उसके घर।